तो मेरा नाम शाहिद है और आज भी हम बात करेंगे कुछ नए फैक्ट्स के बारे में। पहला फैक्ट है कि हमारे बॉडी में नर्व इम्पल्स 400 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ट्रेवल करता है। नर्व इम्पल्स बेसिकली एक इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन होता है जो हमारे स्टिमुलाई को हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड तक ट्रांसमिट करता है। फैक्ट नंबर 2, जब हम छींकते हैं तो हमारे नाक से निकलने वाले हवा की स्पीड 166 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। फैक्ट नंबर 3, हमारी बॉडी में ब्लड प्रतिदिन 16,093 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करता है इन आवर बॉडी।